जहिया से गइलो भइल जियल मुश्किल, रोआ तट दिल, रोआ तट दिल। जहिया से गइलो भइल जियल मुश्किल। नमस्कार दोस्तों, मैं आकाश कुमार सोनी और आप देख रहे हैं 1 मिनट की यूट्यूब चैनल। और आज हम बात करेंगे जो मैंने डेटॉल का जो ब्रांड जो ये है डेटॉल का मॉम्स किट वो ऑर्डर किया था, वो मेरा आ चुका है। और हम इस वीडियो में जानेंगे कि आप कैसे इसको ऑर्डर कर सकते हैं और कैसे ले सकते हैं। ठीक है, चलिए देख लेते हैं। वैसे हम पहले अनबॉक्सिंग कर लेते हैं इस डेटॉल किट का। ये देख सकते हैं आप, डेटॉल किट है, यहाँ पे कॉन्ग्रेचुलेसन लिखा हुआ है। ठीक है, और यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे laborate.com लिखा हुआ है। आपको भी इसी के वेबसाइट पर जाना है laborate.com, और वहाँ पे आपको मिल जाएगा मॉम्स किट का फ्री वर्जन। वैसे आपको वहाँ पे अप्लाई करना होगा डेटॉल 100 का प्रोमो कोड, वहाँ पे आपको मिल जाएगा फ्री। तो चलिए देख लेते हैं इसमें मेरे को क्या क्या मिला है। सबसे पहले तो ये एक लेटर है, फ्लैट 20% ऑफ डेटॉल 20 पे, देख सकते हैं ये। और इसमें जो भी प्रोडक्ट है मेरे पास जो आया है उसका तो खैर नहीं है, लेकिन डेटॉल का प्रोडक्ट का इस फोटो है। और मदर हॉर्ट करके लिखा हुआ है, कॉन्ग्रेचुलेसन एंड वेलकम टू मदर हॉर्ट। ये एक मतलब इन्विटेशन का या कुछ कार्ड टाइप का बना के दिए हैं इन लोगों ने। और ये मेरे पास एक पहला ब्रांड है। वैसे तो ये एक ट्रे में आया है, देख सकते हैं ट्रे में। और इसमें है क्या क्या सो मैं बता दूँ। इसका मैंने पन्नी, इसका जो पन्नी था मैंने उतार दिया है। ये डेटॉल का मिनी पैक, ये लिक्विड हैंड वॉश है। वैसे इसका रेट 10 रुपये बताया है इसमें, ये डेटॉल का है। और साथ में ये मेरे को मोव भी इसमें मिला है, जो कि 10 रुपये का MRP का है। सैनिटाइज़र है, डेटॉल का सैनिटाइज़र। और लिक्विड है जो कि डेटॉल का ही लिक्विड है मेरे पास, ये देख सकते हैं। ये डेटॉल वाले ने ये भी भेजा है। मेरे पास 5 प्रोडक्ट्स आए हैं और एक ये डेटॉल सॉप है। तो हम रेट का बात करें तो 77 का ये पड़ता है, और लगभग 23 का ये पड़ता है, और ये 10 रुपये का है। ये साबुन भी 10 रुपये का है, और मोव भी 10 रुपये का है। तो लगभग समझिए 130 का ये पड़ता है। लेकिन ये पहले तो मैंने तो ख़रीदा था, उसमें प्रोमो कोड लगाया था पेटीएम का, फ़ोन पे ऑर्डर किया था, तो उसमें लगभग 30 रुपये तक मेरे को कैशबैक करके ये 19 रुपये में मिला था। अब आपके टाइम में आप देख सकते हैं आपके पास है कि नहीं प्रोमो कोड, तो उसके बाद आप अप्लाई कीजिए। अगर है तो अप्लाई करके 19 रुपये में आप खरीद सकते हैं, और नहीं है तो 50 रुपये में खरीद सकते हैं, फिर भी सस्ता है। चलिए देख लेते हैं कि कैसे हम खरीद पाएंगे इसको 49 रुपये में और कहाँ से। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप जाके देख सकते हैं कैसे खरीदना है। लिंक पहला लिंक जो होगा उसी को क्लिक करके आप वेबसाइट पर जाएंगे, वहाँ पे फ्री एक प्रोमो कोड पे मतलब फ्री है प्रोडक्ट पर जाके आप खरीद सकते हैं, परचेस कर सकते हैं। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें और देखते रहें 1 मिलियन टैग आकाश कुमार के साथ। चलिए देख लेते हैं आगे वीडियो की कैसे आप इसको ऑर्डर कर सकते हैं। आप देख सकते हैं इस लिंक पे क्लिक करने के बाद आप पहुंच जाएंगे इस लेबोरेट के वेबसाइट पे। देख सकते हैं www.laborate.com। आपको ये लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से डायरेक्टली आ सकते हैं या सर्च कर सकते हैं www.laborate.com। ठीक है, आप देख सकते हैं ये मॉम्स किट, वेलकम टू द वर्ल्ड ऑफ डेटॉल एंड न्यू मॉम्स किट है। ये डेटॉल एंड मॉम्स किट फॉर 130 का, लेकिन फ्री में मिल रहा है। पे ओनली शिपिंग चार्ज पे करना है, वो भी 49 रुपये। और यहाँ पे आप देख सकते हैं सारा भरते हुए सजाएंगे गेट फ्री में, मतलब आप क्लिक करेंगे उसके बाद आपको एक और ऑप्शन आएगा, OTP आएगा, आप उसको सिलेक्ट करते रहेंगे। और उसके बाद अंतिम में आप फ़ोन पे या पेटीएम या कार्ड से ऑप्शन चुन सकते हैं और आप ख़रीद सकते हैं उसको। तो चलिए आप जाइए लिंक पे और ख़रीदिए मॉम्स किट का ये पैक, और कमेंट करके बताइए आपको मिला कि नहीं मिला। ठीक है, और इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।